अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त हकीम मोहम्मद रिज़वान आपकी बारगाह में हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, मैं आपके लिए तरह तरह के नुस्ख़ात मुजर्रबात लेके आता रहता हूँ और आज फिर एक नहायत ज़बरदस्त नुस्खे के साथ हाज़िर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह ये घरेलू नुस्खा आपको हो सकता है कि ज़िंदगी के आखिरी सांस तक फ़ायदा पहुँचाए। और ये एक ऐसा फार्मूला मैं आपको दे रहा हूँ कि जो आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखेंगे, अपनी दुआओं से ज़रूर नवाजेंगे। खांसी का बेहतरीन इलाज आज मैं आपको बताऊँगा। हालांकि खांसी की बहुत सारी और भी वीडियो पड़ी हुई हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे, लेकिन ये एक ऐसा नायाब फार्मूला मैं आपको दे रहा हूँ कि जिसको करने के बाद इंशाअल्लाह आपको किसी खांसी की सिरप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप खुद अपने हाथ से तैयार करके घर में किसी को भी इस्तेमाल करा दें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, आइए नुस्खे की तरफ चलें। उससे पहले आपसे मेरी गुजारिश है कि अगर आप मेरे YouTube चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, आज खांसी का मामला बहुत ज़्यादा उरूज पकड़ रहा है और ख़ांसी इस कदर हो रही है, बहुत ज़्यादा लोग खांसी के लिए पता नहीं क्या क्या यूज़ करते हैं। मेडिकलों से बड़ी बड़ी महंगी सिरपें लेते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं, मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी उनकी खांसी नहीं जाती। तो उन लोगों के लिए आज मैं एक ज़बरदस्त नुस्खा लेके आया हूँ, आप इसको नोट कर लें। गोला मिर्च 20 अदद, ये 20 अदद ले लें, ठीक है। और जावित्री 2 ग्राम, दालचीनी 2 ग्राम, लौंग 5 अदद, इलायची सुर्ख 2 अदद, अदरक 3 ग्राम, चीनी 3 ग्राम। ये सारी आप चीज़ें ले लें और लेने के बाद इनको आप थोड़ा दरदरा कर लें और 1 गिलास पानी में आप इनको डालें और पकाएं। जब पकते पकते ये आधा गिलास रह जाए तो फिर आप इसको छान लें और पी लें। इंशाअल्लाह खांसी का ख़ात्मा हो जाएगा, नज़ले को फ़ायदा होगा। किसी भी तरह की खांसी है तो इंशाअल्लाह इससे वो ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, ये घरेलू फार्मूला एक ऐसा नायाब है कि जिसको भी आप इस्तेमाल करा दें इंशाअल्लाह तुरंत आराम पहुँचेगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह फिर होगी अगले नुस्खे में बहुत जल्द आपसे मुलाकात। तब तक के लिए दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।